आयुष भाई को टिप्पणी देना चाहोगे? क्या भाई? आपका रिएक्शन रिकॉर्ड कर रहा हूँ, देख के मैं। रिएक्शन भाई, मैं तो रिएक्शन दे दिया भाई। वो रिकॉर्ड हो गया दोबारा, वो रिकॉर्ड हो चुका है, दोबारा दिखो। ओह शिट, ओ भाई साहब। राहुल भाई एनी टिप्पणी फ्रॉम यू? राहुल भाई बीच में जाकर फोटो खींचा। वो तो खिंचवा रखी है हमने, पर आज पानी का बहाव बहुत तेज है बेटे। हाँ वो तो तभी तो लेके आया तुम लोग तो हैं। हाँ हाँ सब कुछ है यहाँ पे भाई। ये रास्ता तेरे साले ये रास्ता हम लोग के लिए थोड़ी बनाया है कि हम लोग ऐसे डोलते हुए नीचे आएंगे भाई। वॉकिंग है इनका। एक हमारा भाई साहब वहाँ चढ़ा हुआ देखो।